मटका वर्सेस फ्रिज। मैं मटका हूँ और मैं फ्रिज हूँ। आपको मटके का पानी पीना पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, और फ्रिज का पानी पीना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखते हैं कौन जीतेगा। लेट्स गो। मेरा आविष्कार 1918 में हुआ था, और मेरा आविष्कार कब हुआ तुम सोच भी नहीं सकते। मटके से ज्यादा पानी ठंडा कर सकता हूँ, और साथ ही में आप मेरे में बर्फ भी बना सकते हो। भले ही मैं ज्यादा पानी को ठंडा नहीं कर सकता, तभी मेरे पानी का टेस्ट सबसे हटके होता है। मैं पानी को ठंडा रखने के साथ ही खाने को फ्रेश रखता हूँ। मुझे खरीदने के लिए आपको कम से कम 10,000 रूपए देने पड़ेंगे। मुझे देख के लोग कहते 150 रुपया दे। तो आपके घर क्या है, कमेंट करके जरूर बताना।